रखने जा रहा हूँ। लुक एट आउटसाइड, अभी तो स्टार्ट हुई है एंड इट्स गोना स्नो ऑल डे लॉन्ग भाई, पूरा दिन स्नो होने वाली है। लुक यार जरा एक सेकेंड, मैं ना जरा हुड लगा लूँ एक सेकेंड के लिए। भाई साहब वेट करो जरा, एंड हुड लगा के अपना गाड़ी अभी साफ करनी है भैया।